सोते वक्त खर्राटे लेना एक आम बात है, लेकिन ये होता क्यों है? जब हम गहरी नींद में होते हैं, हमारी गले की मांसपेशियां रिलैक्स हो जाती हैं। अब अगर एयरवे यानी सांस की नली थोड़ी सी ब्लॉक हो जाए, तो जब हवा अंदर बाहर जाती है तो टिश्यूज वाइब्रेट करते हैं और वही वाइब्रेशन खर्राटे की आवाज बनाता है। ओवरवेट लोग जो पीठ के बल सोते हैं या अल्कोहल लेने के बाद, इनमें खर्राटे ज्यादा आम होते हैं। यहाँ तक कि बच्चों में भी हो सकता है। खर्राटे सिर्फ आवाज नहीं है, ये आपके हेल्थ का सिग्नल भी हो सकते हैं। तो अगली बार जब कोई बोले तेरे तो जोरदार खर्राटे हैं, समझ जाइए कुछ बदलने की जरूरत है। ऐसे ही और मजेदार फैक्ट्स के लिए सब्सक्राइब करें फैक्ट अनमास्क्ड।